आज मुझे एक गौरैया मिली जो गर्मी के कारण बहुत बुरी हालत में थी। वो ठीक से उड़ भी नहीं पा रही थी। फिर मैंने डिसाइड किया मैं पूरे 50 वाटर फीडर लगाऊंगा जिससे नन्हे बेजुबानों की थोड़ी हेल्प हो सके। तो टाइम और पैसा बचाने के लिए मैंने घर पे ही वाटर फीडर बनाने का सोचा, लेकिन अकेले इतना वाटर फीडर बनाना थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग था। तो मैंने एक टीम बनाया और इंडियन जुगाड़ लगा के जैसे तैसे मैंने एक वाटर फीडर बना दिया। इस एक वाटर फीडर को बनाने में हमें लगभग 3-4 घंटे लग गए थे। बाकी का वाटर फीडर बनाने में हमें लगभग 1-2 दिन लग जाता है, जिसकी वजह से मैं परेशान होकर ऑनलाइन ही ऑर्डर कर देता हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में पार्सल आ जाएगा, तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।